तो दोस्तों ये सिर्फ है 3 दिन का ऑफर। जो भाई लोग लोहा जोड़ते हैं, वेल्डिंग का काम करते हैं, वेल्डिंग मशीनें चलाते हैं, ठीक है, जो गेट बनाते हैं, ग्रिल बनाते हैं, तो उसमें चलती हैं वेल्डिंग मशीनें। जो भाई लोग वेल्डिंग का काम करते हैं, ये ऑफर उनके लिए होने वाला है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं जिन भाइयों के पास पुरानी वेल्डिंग मशीन पड़ा है, तो हमारे दुकान में देख जाइए पुराना वेल्डिंग मशीन, और हमारे वहाँ से नया वेल्डिंग मशीन मात्र 3000 रुपये में वेल्डिंग मशीन आपको मिलेगा, 3000 रुपये में, और 1 साल की वारंटी के साथ। पुराना वेल्डिंग मशीन दे के जाइए और नया वेल्डिंग मशीन लेके जाइए। तो ये ऑफर सिर्फ 3 दिन का ऑफर है। जिन भाइयों को अगर नया वेल्डिंग मशीन चाहिए तो हमारा नंबर दिया गया है नीचे, हमसे बात करिए और कमेंट करिए जिन भाइयों को नया मशीन चाहिए। तो चलिए मिलते हैं फिर दूसरी वीडियो में।